दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक धमाका में आपका फिर से स्वागत है। आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक ग्राइंडर आया हुआ है जो कि काफ़ी आवाज़ कर रहा है चलाने पे। और कस्टमर का कहना ये है कि ये जब कोई प्लाई या छड़िया उड़िया काट रहे हैं तो इसमें 5 mm या 10 mm इधर उधर हो जा रहा है। तो इसको दोस्तों चला के देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है क्या नहीं है, और इसका आवाज़ चेक करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कितना काफ़ी इसका आवाज़ है। और चल रहा है तो कंपनी भी कर रहा है। तो दोस्तों आज के वीडियो में जानेंगे कि इसका समस्या कैसे समाधान किया जाए। तो सबसे पहले इसको खोल लेंगे दोस्तों, यहाँ से इसको खोल लेंगे अच्छी तरह से। 4 स्क्रू दिया हुआ है, आगे का हेड खोल लेंगे। जो देखेंगे गियर तो नहीं फूटा है, आप लोग देख सकते हैं। जो स्क्रू लगा हुआ है इसको अच्छी तरह से चारों स्क्रू खोल लेंगे। खोल के और इसका फॉल्ट चेक करेंगे, इसमें फॉल्ट क्या है, और इस फॉल्ट का समस्या का समाधान भी किया जाएगा इस वीडियो में। तो आप लोग देख सकते हैं खुल गया चारों स्क्रू। इसके बाद से निकाल लेंगे। आप लोग देख सकते हैं गियर फ्रेश दिखाई दे रहा है। और इसको चला के चेक करेंगे कि ये आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं फ्रेश चल रहा है, मशीन फ्रेश चल रहा है। जो प्रॉब्लम है इसके आगे के हेड में है, जो कि इसमें एक बेरिंग लगा रहता है, वो बेरिंग फूट गया है। बेरिंग की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस बेरिंग को आज चेंज करेंगे और आज के वीडियो में जानेंगे कैसे चेंज किया जाता है। ये मेरे पास पाइप है, आप लोग देख सकते हैं। ऐसे पाइप चाहिए और इसके बाद से इस पर रख लेना है। रखने के बाद से हैमर से एक बराबर इस पे चोट मारना है। आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से इसको मार रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं ये निकल चुका है, थोड़ा सा और बचा हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं इसका गियर निकल गया है। इसके बाद से इसमें एक लॉक दिया रहता है, इस लॉक को अच्छी तरह से निकाल लेंगे। इसको पकड़ के लॉक को मुंह पिलास है, मुंह पिलास के सहायता से इसको अच्छी तरह से इसका लॉक निकाल लेंगे। लॉक निकालेंगे तभी मेरा ये बेरिंग जाकर निकलेगा। तो आप लोग देख रहे हैं थोड़ा दिक्कत होती है निकालने में। तो आप लोग देख सकते हैं इसका जो लॉक था ये निकल गया है। निकलने के बाद से इस शाफ्ट को निकाल लेंगे। ऐसे उल्टा ठोकेंगे, ये शाफ्ट मेरा निकल जाएगा आराम से। आप लोग देख सकते हैं शाफ्ट निकल गया है मेरा। अब इसके बाद से टोपन की सहायता से इसको उल्टा ही करके मार देंगे तो ये बेरिंग भी निकल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं ये बेरिंग भी निकल गया है। अब इसके जगह पे दोस्तों नया बेरिंग डाल देंगे हम। इसके जगह पे नया बेरिंग डाल के आप लोग को चला के दिखाते हैं। तो दोस्तों इसके जगह पे 6201 के जगह पे 6201 नया बेरिंग इसमें लगा लेंगे अच्छी तरह से। और लगा के इसको अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं ये बेरिंग बैठ गया। इसके बाद से दोस्तों इसमें लॉक लगा लेंगे। इसका शाफ्ट भी बैठा लेंगे। शाफ्ट बैठा के आप लोग देख सकते हैं शाफ्ट बैठ गया। इसके बाद से ऊपर से इसका लॉक लगा लेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसका लॉक भी लग गया। उसके बाद से गियर ऊपर से रख लेंगे। गियर रखने के बाद से और गजल पिन की सहायता से इसको गजल पिन की सहायता से अच्छी तरह से इसको बैठा लेंगे। इस पर चोट मारेंगे गजल पिन की सहायता से, आराम से बैठ जाएगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसका गियर बैठा दिए हैं। गियर बैठाने के बाद से इसमें ग्रीस भरेंगे। इसमें ग्रीस चारों तरफ से इसमें भर लेंगे और उसके बाद से इसको अच्छी तरह से कसेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें ग्रीस भरा गया। अब इसके बाद से इसको अच्छी तरह से इसको फिट कर लेंगे।
इसमें बैठा कर अच्छी तरह से आप लोग को फिट करके और चला के दिखाते हैं दोस्तों। फिर से स्क्रू टाइट कर लेंगे, चारों जो 4 स्क्रू इसमें लगा था इसको अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे कस के, और उसके बाद से इसको चलाएंगे, चला के आप लोग को दिखाएंगे। आप लोग को कभी भी ऐसा फॉल्ट आता है दोस्तों तो इसी प्रकार से आप लोग भी समस्या का समाधान कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं स्क्रू अच्छी तरह से इसको टाइट कर ले रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये चारों स्क्रू टाइट हो गया, और टाइट करने के बाद से इसको चलाकर दोस्तों आप लोग को दिखाएंगे। चारों तरफ से टाइट हो गया। इसके बाद से दोस्तों आप लोग को चला के दिखाते हैं इसको। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं पहले से एकदम आवाज़ थोड़ा कम हो गया है। और कभी भी ऐसा फॉल्ट आता है तो आप लोग इसी प्रकार से इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।